गाइस, कैसे हो आप सब। मेरा नाम है सोनल जोशी। वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज मैंने मीशो से ऑर्डर की है एक पानी की बोतल जो बहुत ही यूनिक है और अंदर से बहुत ही क्यूट है। चलो गाइस, अब इसे अनबॉक्स करते हैं। गाइस, इसकी पैकेजिंग बहुत अच्छी आई है और ये मुझे 300 के अंडर में मिली है। चलो गाइस, अब इसे अनबॉक्स करते हैं। गाइस, ये पानी की बोतल बस के शेप में है और इसका कलर पिंक है। इसके हैंडल्स भी बहुत क्यूट है और इसमें लॉक ओपन का बटन भी लगा हुआ है। गाइस, अगर हम इस हैंडल को ऊपर करेंगे तो ये बोतल लॉक हो जाएगी। अगर हम इस हैंडल को नीचे करेंगे तो ये गाइस, इस बटन को पुश करने से ये बोतल खुल जाती है और इसके अंदर एक प्लास्टिक की बोतल भी निकलती है जिसको हम लोग बहुत इजी तरीके से धो भी सकते हैं। और गाइस, इसके अंदर ये पाइप निकलता है जिसको अपन को ऐसे लगाना है और इसके अंदर पानी भरना है। गाइस, मुझे तो ये बोतल बहुत अच्छी लगी। आपको अच्छी लगी तो गाइस प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, फॉलो द माय चैनल एंड शेयर एंड कमेंट्स। गाइस, मेरे चैनल का नाम क्रिएटिव सोनल। बाय गाइस। क्या आप भी मेरा लंच बॉक्स देखना चाहते हैं? वो भी बहुत यूनिक है। आप मेरा लंच बॉक्स देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।